हर हर महादेव। हम लोग अभी आए हैं यहाँ पे कटरा में बाली एडवेंचर। यहाँ पे हम लोग रिवर राफ्टिंग के लिए हम लोग आए हैं। हमारे सभी यात्री यहाँ पे राफ्टिंग के लिए तैयार है। क्या भाई तैयार हो? हाउस द जोश? हाय सर। हाउस द जोश? एडवेंचर करने का शशि पहले कभी राफ्टिंग किए हो क्या? फर्स्ट टाइम राफ्टिंग कर रहे हैं। हम सब कच्चे लिम्बू है लेकिन एडवेंचर करेंगे। हमारा भी फर्स्ट टाइम है। मेरा सेकंड टाइम है। मैं एक बार शिमला में कर लिया है। फर्स्ट टाइम है हमारा। सिरखंड टाइम है। टाइम है। सिरखंड टाइम है। पहले बार जय बजरंगबली। चलो शुरुआत करते हैं। यहाँ से निकलते हैं अभी रिवर की तरफ। रिवर के बाद फिर हम लोग वहाँ पे कुछ ट्रेनिंग देंगे ट्रेनर, और आगे हमें पता नहीं क्या होने वाला है, देखते हैं। भाई हम लोग निकल चुके हैं राफ्टिंग के लिए। फर्स्ट टाइम मैं करने जा रहा हूँ भाई। और लॉन्गेस्ट हमारा राफ्टिंग होगा लगभग 9 किलोमीटर का। और बहुत मजा आने वाला है भाई। बहुत मजा आने वाला। अभी हम लोग निकल रहे हैं। शायद देखो ये सामने जो रिवर है इसी रिवर में है। अब कहाँ से स्टार्ट है तो पता नहीं। अब फुल स्पीड में भाई सब निकाल दिए। और ये जो गाड़ी है पिकअप गाड़ी है, यहाँ पे कुछ बैठे हैं और हम लोग ऐसे खुले में बैठे। 50 साल से पुराना ब्रिज है जिसमें चल रहे हैं हम। 50 साल पुराना ब्रिज है ये, जम्मू कटरा की चिनाब ब्रिज बोलते हैं। चिनाब ब्रिज। ये देखिए ये है चिनाब रिवर। इसका बहाव देखो कितना तेज है। और ये हमारे सारे ग्रुप के मेंबर्स। हर हर महादेव। भाई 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 एक एक करके। कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। हाँ? डर लग रहा है? नहीं लग रहा है? सुनील भाई लगेगा भाई। फुल एंजॉय। ये एक्साइटमेंट कभी मिला नहीं था, ये पहली बार मिला है। सत्यम भाई पहली बार है। अभी अंदर जा रहा है। तो भाई इन लोग का जोश देखो भाई। अब आने वाला है फुल मजा आने वाला। ओह माय गॉड गिरी मास्टर सही है, फिट है। ये देखो ये बंदा ये आया। कैसे लग रहा भाई? एकदम बढ़िया। और ये मेरा पहला एडवेंचर का क्या ये राफ्टिंग है। इतना मजा उड़ाऊंगा। मजा उड़ाऊंगा। मजा आएगा, इतना मजा आने वाला है। मल्लेश जल राफ्टिंग ओनली डाउन द स्ट्रीम होगा, नीचे की तरफ अप स्ट्रीम नहीं आते, सिर्फ नीचे ही जाना है। जो हमारी गाड़ी एंड पॉइंट से पिकअप करेगा। ओके, आपको इधर देखो ये पेडल है, ये हमें टीम वर्क के साथ मिला के चलाना है पूरा एंड तक। ठीक है, इसको कोई चक्कू डंडा नहीं बोलेगा, डोन से चक्कू डंडा। ठीक है, पेडल है, इसके 3 पार्ट है। फर्स्ट टी, सेकंड सॉफ्ट, थर्ड है का ब्लेड। चलो सब लोग प्रॉपरली होल्ड करो। हमको क्या करना है? डाउन रखना है, 4 फिंगर अप कर लेने हैं। सेकंड हैंड नेरा ब्लेड, हाँ होल्ड करना है ब्लेड के बगल से। ठीक है, जो लेफ्ट साइड बैठेगा ठीक है उसका राइट हैंड ऊपर आएगा, जो राइट साइड दे उसका लेफ्ट हैंड ऊपर आएगा। ओके, तो इसमें कितने मेंबर हो टोटल? 8 6 टाइम है। कैसा लग रहा है अंकल आपको? सब बढ़िया है, लेकिन शशि जो चौड़ा होता है सब मेरी वजह से। मेरी वजह घंटा नहीं बहन जो मैं कुछ ना कुछ बहाना कर देता कि मैं नहीं आ रहा हूँ, तो कोई नहीं आता था। मैंने बोला चलो, तो सब आ गए यहाँ पे। अरे ये आदमी का पैसा मैंने भरा है, इसके हिसाब से टिकट निकलवा दिया 2 बार, इसके लिए आ रहे। ए भाई उधारी है। हाय जय माता दी। जय माता दी। कहाँ से आप लोग? मुंबई। नाम बोल दो। सत्यदीप झा मुंबई से। आदित्य झा मुंबई से। शशिकांत सिंह महाराष्ट्र मुंबई। रामू चौबे यूपी। संदीप झा मुंबई। विकास तिवारी मुंबई। संतोष सिंह मुंबई। नितिन एडवेंचर राइड मुंबई। चलो बोलो जय महाराष्ट्र। रेडी? ओके, टीम पेडल फॉरवर्ड। हर महादेव। ओके स्टॉप। हिप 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 बोलो वैष्णो मैया की जय। ओके, सब बाहर होके बैठेंगे। ठीक है, ओके, होल्ड द पेडल। बाहर होके चलो हल्ला कर दो जोर से। ओके, फॉरवर्ड गाइस, फॉरवर्ड।
Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Forward. अरे बम बम भोले बम भोले बम भोले कृष्ण माता की जय शेरावाली माता की जय। हाँ गुड, चेनाब रिवर, ये नदी पाकिस्तान जाती है। बाय रिवर 45 किलोमीटर है बॉर्डर। हाँ, अखनूर सेक्टर नाम सुने? हाँ, वही इंटर होता है पहले। ओके, अब रहेगा रैपिड सेशन। रैपिड सेशन में इन वेव्स, लहरें, ठीक है, वो मज़ा आएगा। पैडलिंग क्या करना है, थोड़ा हॉट करना है, हॉट ताकत से। चलो फॉरवर्ड। हाँ, लेफ्ट वाले थोड़ा तेज मारेंगे, तो पूरा बॉडी मूवमेंट करो, बॉडी मूवमेंट, बॉडी मूव। ओके, स्टॉप स्टॉप, एंजॉय। चलो फॉरवर्ड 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 गाइस, फॉरवर्ड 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 फॉरवर्ड। स्टॉप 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 स्टॉप। मजे करने हैं, अंदर थोड़े बैठ जाते हैं। हाँ, मजे करने, मजे कर रहे हैं। ओके, सब लोग हल्ला कर रहे हैं जोर से। जल्दी से पैडल अंदर रख दो और पाँव पानी में डिप करके बैठ जाओ दोनों। हाँ दोनों, हाँ दोनों दोनों, दूसरा भी दूसरा भी। सब लोग कैसा लग रहा है सबको? मजा आ रहा है बहुत बहुत। अरे एक बार करण सर के लिए हिप हिप हुर्रे, हिप हिप हुर्रे। 3 पे क्या करना, तू नीचे प्रेस करना, नीचे। हाँ, तू नीचे प्रेस करेगा। देखो नीचे प्रेस करो, 1 2। चप्पल आया क्या? चलो अंदर लो, अंदर आओ, अंदर आओ। फॉरवर्ड, लॉक योर सीट। सैंडल गया कि मिला? मिला। तो भैया बॉडी वेट छोड़ दो। हाँ, बॉडी लूज छोड़ दो। कैसा लग रहा है? बहुत मजा आ रहा है करण सर, एक नंबर। ओके, नेक्स्ट गो जंप। हाँ, मुंह बंद करके, ठीक है भाई सर। मुंह बंद, मुंह बंद, मुंह बंद। वेट, पूरा बॉडी लूज छोड़ना है। हाँ, लेट्स गो। हाँ, 1-2 सेकंड के लिए। हाँ चलो भैया। ओके, आराम से बॉडी ढीला छोड़ दो, आराम से बैक फ्लोट करो। हाँ, वेट। वीडियो पूरा वीडियो। साईराम सगळ्यांना, साईराम मंडळी, हर हर महादेव। रिव्हर राफ्टिंग करतो आम्ही चेनाब रिव्हरमध्ये, आणि मी सगळ्यांना मेसेज देतो की सगळ्यांनी नक्कीच ट्राय करा, लाईफमध्ये एकदा तरी ट्राय करा। नेक्स्ट टाइम मी अजून लोकांना संधी घेऊन येईन आणि प्रयत्न करेन त्यांनी हे एक्सपिरियन्स घ्यावा। हर हर महादेव, हर हर महादेव। लास्ट बताना अच्छा कौन कर रहा है, ठीक है? शशि नहीं, जो भी करेगा उसको बोलेगा। सर पहली बार मैं आया हूँ, मुझे पानी से बहुत डर लगता है, लेकिन आज मुझे पानी से डर आपकी वजह से बंद हुआ है रिवर राफ्टिंग करते हुए। इसके लिए हर हर महादेव। हर हर महादेव। सर फर्स्ट टाइम है, ये टाइम मजा आ रहा है, अगले टाइम फिर से आऊँगा। पक्का आना, पक्का पक्का। बहुत ही मजा आ रहा है, एकदम एंजॉय करने को मिल रहा है। ओके, कैसा लग रहा है? बहुत एंजॉय कर मजा। कैसा लग रहा पूछ रहा है यार। औसम सर, मैं इस एक्सपीरियंस को भूल नहीं सकती। अरे बहुत ठंडा लगा, मजा आ रहा है जबरदस्त। भाई साहब, एडवेंचर इसे कहते हैं, असली असली एडवेंचर इसे कहते हैं। सर को एक सर आपको एक मजा और दिलाते हैं। आराम से लेट जाओ। लेट गए लो तो महाकरो डुबकी मरवा रहा है। अब हो गया, सेट हो गया। चलो
अब आ जाओ, इधर आओ। हाँ, रस्सी पकड़ो, 3 पे रस्सी नीचे दबाना है, 1 2 3। हर हर लास्ट बता रहा अच्छा कौन कर रहा है। ओके, हाँ, तो भी चर्चा कर रहे हैं, जो अच्छा कर रहा है उसको बता। खाली तो भी चर्चा कर रहे हैं। ओके, अभी रिलैक्स करो, रिलैक्स। पकड़ के रहो। आगे थोड़ा फास्ट चलाना, जब मैं बोलूँगा तब। और फास्ट चलाना है, ठीक है? अंदर मत झुको, सेकंड नंबर। आधी बाहर की तरफ बैठना, अंदर रोप पकड़ और सब बीच में ले, रोप पकड़ ले। पानी में लगा ऊपर आ जाता। चलो फॉरवर्ड। ओके, स्टॉप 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 स्टॉप। ओके, स्टॉप, रिलैक्स, स्टॉप, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। ओके, हाँ, इधर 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 देखो। खड़े हो जाओ, ऊपर ऊपर। सपोर्ट कोई नहीं लेगा, सपोर्ट किसी का कोई नहीं लेगा। हाँ, अरे यार, मेरा सपोर्ट क्यों दे रहे हो? बार बार वेट बाहर रखना है, वेट बाहर की तरफ। चलो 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 चलो। अरे ऊपर खड़ा हो जाए, नितिन का नीचे नहीं, ऊपर खड़ा हो जाए। भाई साइड वाले पे खड़े हो, सेकंड नंबर। साइड में, साइड में। टेंशन नहीं है ना। हाँ, नहीं, कोई टेंशन नहीं है, साथ में हो ना। टाइट है ना पूरा। हाँ, ठीक है, रेडी। आगे देखो, पकड़ना नहीं किसी को। हाँ, पैडल पैडल, सपोर्ट बिल्कुल नहीं, सपोर्ट बिल्कुल नहीं। भाई ऊपर आगे वाले, फ्रंट वाले नीचे हैं। खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ। ऊपर, उसके ऊपर। नहीं नहीं, उसके ऊपर। ये देखो कैसे खड़े हैं। हाँ, चलो नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट। अरे हाथ हटा ले। चलो चलो भाई भाई, फर्स्ट नंबर, ऊपर ऊपर। बचाओ बचाओ बचाओ। पैर गया, पैर बचाओ। गिर गया, गिर गया, गया। ठीक है, अब ये देख लो। हाँ, आप बोल सकते हो कि वीडियो में। अब परफेक्टली 1 अब पार्टी पहले ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, पार्टी कौन देगा? वो ये देगा पार्टी, नहीं देगा और कौन देगा? देख लो, पार्टी आ गया इनकी तरफ से। अब चलो, जोर लगा के, दम लगा के, एक साथ, गुड। जय माता दी। छोड़ दो, उसकी तरफ से आपको पार्टी देना पड़ेगा। क्या करना है आपने को? क्या करना? जंप करना है, इसको पकड़ के। हाँ, ठीक है, खड़े हो जाओ, मुंह बंद करके 1-2 सेकंड के लिए सांस रोकना है। अच्छा, ऊपर आ जाओ। तो मेरे को कैसे ले लोगे ना ऊपर? हाँ, ओके, खड़े हो जाओ और आराम से कूद जाओ। और हाथ छूट गया, रस्सी छूट गया तो नहीं छूटेगा। चलो चलो, अरे बाबा, पैदल चढ़ा तू तैरेगा ऊपर। तू जो इसके पे खड़े हो गए। हाँ, इसके ऊपर खड़े खड़े हो, पहले खड़े हो जाओ। अपू ऊपर खड़े हो जाओ, ऊपर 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 जा। बंद करके कुत्ता जा। मार दे उड़ी। हाँ, मार दे। इधर ही है, इधर ही है, इधर ही है, डर मत, डर मत। इधर ही है, इधर ही है। रिलैक्स, चिल मार। मजा आ गया। चलो, डर खत्म हो गया मेरा। चलो नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। चल आज जा। ये लो, गोप्रो के साथ मारू। गोप्रो गोप्रो निकाल दे। चालू कर, चालू कर, निकाल मत, चालू कर। पानी पी के साला। कुछ नहीं हो रहा। चलो चलो चलो, गो जंप, गो जंप। अरे कितना हाँ, चलो नेक्स्ट। ज्यादा पावन तो मेरा आदि है। वीडियो अच्छा निकाला। हाँ, ए साइड पे जा। ए साइड में जा। और थोड़ा तैरूंगा मैं, मतलब थोड़ा दूर जंप मारो। क्या प्रॉब्लम है? छोड़ दो ना। आदि भैया का वीडियो बना, पापा का। ऐसे नहीं छोड़ेगा। घूम जा, घूम जा। जय माता दी। मजा आया। शशि भाई, क्या मजा आ रहा है।
जय माता दी। जय माता दी। बंद कर दे आदि। बंद हो गया। चलो चलो नेक्स्ट नेक्स्ट गो जंप गो जंप। अरे बिना रस्सी का कूदो यार। नहीं बिना रस्सी का नहीं, पागल हो गए हो? हाँ चलो चलो लेट्स गो। चलेगा ना? लाके निकल जाओगे। थोड़ा आगे बढ़ जाओ आगे बढ़ जाओ आगे बढ़ जाओ। चलो आ जाओ नेक्स्ट आ जाओ। बड़ा मजा आ रहा। चलो नहीं चलो चलो कूदो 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 कूदो। अरे सर हाँ हर हर महादेव। गाइस इधर ही रुको। चलो नेक्स्ट कूदो। सांस बंद कर रहा, ऊपर आके चलो बोलो शंकर महाराज की जय। फ्लोट करो फ्लोट करो। बिना रस्सी का कूदूंगा। स्विमिंग आते है? नहीं आता है। चश्मा खुल लो फिर चश्मा पास खोला हूँ पूरा। थोड़ा आगे आगे हो जाओ इनको भी आने दो। बोलो शंकर महाराज की जय। हर हर महादेव। चलो अरे चलो चलो कूद जाओ। गोबरों का किया गोबरों का निकाल। इधर देखो। चलो रुक जाओ बोले चले करो सर। शंकर महाराज की जय। बम बम बोले। रिलैक्स। गांड फटी तो आ जाओ इधर आ जाओ सब इधर आओ। कैसा लगा? बोल रहा हूँ पट गई है इनकी, पट गई है इनकी पूरी। बोले मजा आ रहा बोले। कैसा लग रहा है? सर बहुत मजा आ रहा है सर, ऑसम एक्सपीरियंस। और आप जो करवा रहे हो ना, काबिल तारीफ है। ऑसम ऑसम। ओ करण भैया मतलब ऐसा लग रहा नहीं है रियल में सर रियल में आप गोल्ड मेडलिस्ट हो रियल में। नहीं, ऐसा एक्चुअली लग रहा नहीं है कि आप सिर्फ ये पैसे के लिए कर रहे हो। मेरे को लग रहा है आपका पैशन है, ये पैशन इसलिए आप पैशन है सर। आप सिखा रहे हो हमको। ये राइट एकदम आसानी से हम सीख गए। हमको बचपन याद आ रहा है, फिर से मजा आ रहा है। गांव के टिपुल में नहाते थे, वो मजा मिल रहा है यहाँ पे हमें। चलो चलो अब आ जाओ ऊपर आ जाओ। अब ऊपर आना है यार। प्रेस करना 3 पे 1 2 3। चलो आप उसको खींचो आगे वाले को। हाँ इधर आओ इधर आओ। 3 पे प्रेस करना है 1 2 3। अपने शरीर को इसमें पकड़ के छोड़ दिया भाई। आप पानी में रहेंगे। नहीं ऊपर आना है। अभी क्या रैपिड सेशन आने वाले हैं इसके लिए आपको। 1 2 आ रहे पीछे आ रहे। आने दो ना। थोड़ा फॉरवर्ड करो फॉरवर्ड। लेके चलो ना उधर। कहाँ कहाँ? वो दूसरा जो नाटक कर रहा था ना बोट में, ये नहीं चढ़ो। वो पीछे है वो पीछे है। सर लेके चलो ना। हम लोग आगे आगे उनसे। राफ्टिंग क्या होता है डाउन होते हैं। हम अब काफी आगे उनसे। थोड़ा होल्ड करके ना। तो आज पास आने दो उन लोग को। तेज है ना, लहरों पे तो चलना पड़ेगा। तेज है। ओके स्टॉप रिलैक्स। चलो फॉरवर्ड टीम। पूरा बॉडी आगे झुका के, पैडल पूरा पानी में डिप करके। अरे संदीप पीछे बैठ, पीछे बैठ। चलो मूव फास्ट फॉरवर्ड। नहीं बैठा है देख। इसको दे दो इसको दे दो। सबको मार देता पीछे आके सबको। ओके स्टॉप। पैडल अपने पैरों के बाद और हाथ नीचे ना उठते हैं। जिंदगी में अरे ये देखो चौबे जी का भैंस आ रही है। खूब जात पड़ता है। कंप्लीट कहाँ करते हो? यहीं पे। चलो फॉरवर्ड टीम। इजी फॉरवर्ड इजी।
बंद करें, देखो इधर देखो। फोटो लेंगे और अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। राजू भाई कैसा लगा आपको ये रिवर राफ्टिंग करके? नहीं भर लगा है, बहुत मजा आया ना? मस्त मजा आया, एकदम कड़क, एकदम ओ क्या मन भर रहा है, इतना मन भर, और एक बार आएगी अरे जल्दी खत्म हो गया राफ्टिंग। एकदम प्रकाश भाई जिंदगी में पहली टाइम आया है, वो अच्छा लग रहा था, बहुत मजा मारने का आज दिल कर रहा है, पर क्या टाइम नहीं है, ऊपर से थोड़ा डर भी लग रहा है, ऊपर से मजा भी आ रहा है। यहाँ पे गिरी मास्टर भैंस को धो रहा है। ये गिरी मास्टर भैंस रिवर राफ्टिंग में आया, तुझे डर लगता भैया भी कैसा लग रहा है? मुझे पानी से बहुत डर लगता था, लेकिन ये डर मेरा दूर किया। मैं नहीं आता था, लेकिन मुझे जबरदस्ती लेके आया और आज पानी से डर खत्म हो चुका है। मजा आया ना रिवर राफ्टिंग में? एंजॉय। भाई रिवर राफ्टिंग, शशि पहली बार आपने रिवर राफ्टिंग किया, कैसा लगा, क्या महसूस हुआ यहाँ पे? मैंने पहली बार राफ्टिंग किया, ऐसा लग रहा है ना कि और 2 घंटा करना चाहिए था, जंप्स और करना चाहिए था, क्योंकि हमारा गाइड बहुत अच्छा था। बहुत मज़ा आया यार, लाइफ में सबको, बूढ़ा हो या बच्चा हो, उसको लाइफ में एक बार ये एक्सपीरियंस ज़रूर लेना चाहिए। और मैं कोशिश करूँगा जितने लोग मेरे साथ में आएंगे ना, मैं उनको पूरा कोशिश करूँगा ये एक्सपीरियंस करवाऊँ। साईं राम, हर हर महादेव। तो अगर आप भी जुड़ना चाहते हो अमरनाथ यात्रा ग्रुप से तो जुड़िए और अगले साल के लिए तैयार होइए, और अगले साल के लिए तैयार होइए, और आप भी हमारे सामने हर हर महादेव बोलिए, हर हर महादेव।